हाय दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज मैं फिर आप लोगों को अपने वीडियो के थ्रू अजमेर राजस्थान ले चलता हूं एनआर गोट फार्म में। वीडियो में जो आप बकरी देख रहे हैं बच्चे के साथ, ये अभी सेल के लिए अवेलेबल है इनके फार्म में। सिरोही नस्ल की ये बकरी है। मैं कह सकता हूँ इस नस्ल का मार्केट में हमेशा डिमांड रहता है। 4 दांत की है, अराउंड 2 इयर्स एज है इसका। 40 kg वेट है जो कि काफ़ी हेल्दी माना जाता है। हाइट 40 इंच का है, बड़े नस्ल की बकरी की गिनती में आती है। प्राइस इसका केजी के हिसाब में है 210 रुपये पर केजी। बच्चे के साथ ये बकरी अवेलेबल है। माँ और बच्चा काफ़ी फिट एंड हेल्दी है और काफ़ी खूबसूरत कलर का भी है। दोस्तों, बच्चे की नस्ल आप देखें, काफ़ी बेस्ट क्वालिटी का बच्चा है। फीमेल बच्चा है, 4था दिन है बच्चे का। इस क्वालिटी एंड इस कलर डीप चॉकलेट का काफ़ी डिमांड है मार्केट में। ये फॉरेन बिक जाते हैं। माँ की दूध की बात की जाए तो इनके ओनर मिस्टर राजकुमार जी का कहना है 750 ग्राम दूध अभी दे रही है। दोस्तों, बेस्ट पार्ट है कि शिपिंग अवेलेबल है, घर बैठे ऑर्डर कीजिए। एनआर गोट फार्म की खासियत है कि अच्छे से अच्छे क्वालिटी का जानवर अवेलेबल है इनके फार्म में। एंड फर्दर डिटेल्स के लिए दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और मेरे चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो सब्सक्राइब पर क्लिक जरूर करें और घंटी दबाना ना भूलें।